सब लोग रेडी हैं साउंड ऑफ में पढ़ने के लिए? यस मैम। जो पढ़ाया था पता है? यस मैम। चलिए बताइएगा। RAT CAT CAT कैट FAT MAT अच्छा VAN FAN फैन SAD सैड MAN MAT मैट अच्छा CAP कैप अच्छा GAP से क्या हो गया? गैप GAP से गैप DAD LAD लैड JAM जैम। इसको फिर से आप रिवीजन करेंगे, ठीक है? ओके।